जी नाजरीन, बहुत ही अहम खबर है कि दरिया सतलुज में इस वक्त गंडा सिंह वाला पर ऊंचे दर्जे का सैलाब हो चुका है और एफएफडी ने उसको ब्राउन मार्क कर दिया और ये 1.5 लाख क्यूसेक की तरफ जा रहा है। और चेयरमैन एनडीएमए ने कहा था कि 2 लाख क्यूसेक तक जाएगा, तो अब कहां तक जाता है ये देखना होगा। और दरिया सिंध में गुड्डू बिराज जो है वो भी 5 लाख क्यूसेक को क्रॉस कर चुका है, ऊँचे दर्जे का सैलाब हो चुका है। सूरत हाल ख़राब होती जा रही है। आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल चश्मे साकी को सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया, मेरे साथ रहिए, मैं आपको डिटेल के साथ अपडेट करता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आज 23 अगस्त 2025 का दिन है और सुबह के 8 बजे हैं। बहुत ही अहम खबर है कि दरिया सतलुज में ऊंचे दर्जे का सैलाब हो चुका है और इस वक्त एफएफडी ने उसको ब्राउन मार्क कर दिया है और तमाम इदारों को हाई अलर्ट कर दिया गया है। पीडीएम पंजाब की तरफ से भी मसाजिद में ऐलानात कराए जा रहे हैं और लोगों को कहा जा रहा है, इवैक्यूएट किया जा रहा है कि वो इनखला करें, नशेबी इलाकों से नकल मकानी कर जाए अपने माल मवेशी लेकर, या फिर जो उनके बाल बच्चे हैं, माल असबाब, वो भी जहां पर इस हवाले से ख़तरा है। चूँकि गंडा सिंह वाला पर ऊंचे दर्जे का सैलाब हो चुका है, 1,30,000 क्यूसेक हो चुका है। तो आप सब जानते होंगे कि ये कितना पानी है और कितना नुकसान पहुँचाएगा। और जो प्रोटेक्शन बांध हैं या हिफाजती बांध हैं दोनों अतराफ़ की, उनकी भी निगरानी की जाएगी, क्योंकि खासा पानी है। और जितने भी दोस्त सबाब दरिया सतलुज के हैं वो सुन लें कि 1,30,000 क्यूसेक पानी है और ख़ास हो चुका है। और आज से बारिशी सिलसिले शुरू होने और आगे चलकर, चूँकि चेयरमैन एनडीएमए बता रहे थे कि अगले दिनों में 2 लाख क्यूसेक तक इसका लेवल जा सकता है। फ़िलहाल 1,29,886 क्यूसेक हो चुका है और ये ऊँचे दर्जे का सैलाब है। और दूसरा, दरिया सिंध में गुड्डू के मकाम पर भी ऊँचे दर्जे का सैलाब हो चुका है और मुसलसल इजाफा हो रहा है। 5,12,000 क्यूसेक आप स्ट्रीम में गुड्डू का लेवल हो चुका है और डाउन स्ट्रीम 4,81,000 क्यूसेक है। और गुड्डू के आसपास के दोस्त अभी भी कॉल कर रहे थे कि आप गुज़श्ता 24 घंटों से कह रहे हैं कि तौसा पर काम हो गया, तौसा पर काम हो गया। भाई, तौसा पर 2,35,000 हो चुका है, आधा काम हो चुका है, आधे से भी ज़्यादा काम हो चुका है। पानी आगे है, तौसा से गुड्डू तक 72 घंटे लगते हैं पानी को कम होते हुए कम अज़ कम। और फिर पंजाब का 77,000 क्यूसेक पंजाब का पानी भी अलीपुर मुजफ्फरगढ़ के साथ मिल रहा है। तो अगले उम्मीद है 24 घंटों में कुछ ना कुछ लेवल का फ़र्क पड़ेगा। अब ताज़ा तरीन डाटा मैं शेयर कर देता हूँ। बाकी हरीके पे खासा पानी है, ऊपर अप स्ट्रीम में भी और डाउन स्ट्रीम में भी। ये आगे चलकर जैसे नई रिपोर्ट आती है फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ तफसील के साथ। सुबह 5 बजे मैं आपको अपडेट कर चुका हूँ। अब सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 1,29,886 क्यूसेक हो चुका है और ये ऊंचे दर्जे का सैलाब है। सुलेमान की पर 63,696, इस्लाम पर 37,453, रावी में जस्सर पर 7600, शादरा पर 14,000, बल्लो की पर 18,250 और सिदनई बिराज पर भी 18,713 क्यूसेक। दरिया चनाब में मराला पर 38,000 क्यूसेक, खान की पर 46,000, कादराबाद पर 19,000, त्रिमू बिराज पर 56,000, पांजनद पर 77,522 क्यूसेक और पांजनद पर मज़ीद लेवल ऊपर जा सकता है क्योंकि इसमें सतलुज का भी पानी है। मंगला डैम से 7,000 क्यूसेक, रसूल पर से अखराज नहीं हो रहा। दरिया सिंध में स्कर्दू पर 1,13,000, प्रताप ब्रिज 1,76,000, बिशाम 1,73,000, त्रिबेला डैम से 2,55,000 छोड़ा जा रहा है। काबुल दरिया में 36,000 क्यूसेक, कालाबाग पर 2,14,000, चश्मा पर 1,69,000, तौसा पर डाउन स्ट्रीम 2,35,000, गुड्डू पर आप स्ट्रीम ऊंचे दर्जे का सैलाब की है 5,12,000 क्यूसेक है और डाउन स्ट्रीम 4,81,409 क्यूसेक। सक्खर पर आप स्ट्रीम 4,21,000, डाउन स्ट्रीम 3,70,000 क्यूसेक और कोटरी पर जो डाउन स्ट्रीम है वो 1,63,000 क्यूसेक है। आपसे गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।